हाय गाइस, मैं कुणाल सिंह। मैं आपको बताऊंगा कि आप टेकन 3 कैसे 21 MB में डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी अपने एंड्रॉयड फ़ोन में। तो शुरू करते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट नहीं किया तो प्लीज़ करें। और मैं ऐसे ही इंटरेस्टेड वीडियो लाता रहूँगा। और मैंने बहुत ज़्यादा वीडियो भी बनाए WWE के, टेकन के, तो आप उसे देख लीजिएगा मेरा आईडी खोल के। तो लेट्स स्टार्टेड। हाउ कैन यू डाउनलोड। तो पहले तो हमें खोल लेना अपना यूसी ब्राउज़र। फिर जाकर आपको गूगल खोल देना है। यहाँ पे नेटवर्क थोड़ी प्रॉब्लम रहेगी, लेकिन आप मेरे लिए तो इतना कर सकते हैं। तो अब इस पे यहाँ पर हमें लिखना है टेकन। ये सब अगर आप लिखते हैं तो आ जाता है कभी कभी। मैं एक बार फिर से ट्राई करता हूँ। मैंने गूगल खोला था, मैं टेकन 3 लिखना है। देखिए दे रहा है टेकन 3, इस पर सर्च पे लगा दें। ये बहुत ही कम MB का है भाई। इस पे आप टेकन 3 एंड्रॉयड पे आप क्लिक कर दें। ये देख सकते हैं इनकी फ़ोटो कितनी मस्त है। तो आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। फिर आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। फिर आपको डाउनलोड पे मतलब डाउनलोड कर लेना होगा इस ऐप को। ये ऐप है, मैं इसे पहले से ही डाउनलोड कर चुका हूँ। फिर जाकर देख सकते हैं उसको इंस्टॉल कर लेंगे। तब जब इंस्टॉल हो जाएगा तब ऐसा पोर्शन आ जाएगा, तो उस पर ओपन कर देंगे। तो अभी भी आपको एक चीज़ मांगेगा। तो पहले रिटर्न टू गेम दबा देते हैं। फिर जाके आप प्ले पे दबा दीजिए करिए। मैं आपको थोड़ी सी वीडियो दिखा देता हूँ कि आप कैसे खेल सकते हैं इसे। ये गेम बहुत स्मूथ चलेगा आपके मोबाइल में। मैं तो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा ही बेकार चलेगा, लेकिन आपके मोबाइल में बोल दे रहा हूँ 18% तो बहुत तेज़ चलेगा। इसके लिए आपको PPSP एमुलेटर की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही जड़ावची एक्स्ट्रा के लिए। मैं दिखा दे रहा हूँ। मुझे पसंद है होवर रंग मुझे बहुत पसंद है। मैंने चूज़ कर लिया होवर रंग को और आ गया इसका अपॉइंटमेंट लीव। मैं आपको एक फाइट दिखा देता हूँ। Round 1 देख सकते हैं कितना मस्त है। अभी जब गेम आपको कैसा लगा? अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू।